हेलो दोस्तों, कैसे हो? उम्मीद करता हूँ आप लोग अच्छे होंगे। MK एम्पलीफायर चैनल में आपका स्वागत है। आज हमारे पास 8 इंची एक स्पीकर रिपेयर होने आया हुआ है, जो कि हमने इसे अच्छे तरीके से क्लीन कर लिया है। यहाँ पर हमारा डस्ट कोई भी नहीं होनी चाहिए, इसके लिए हमने 8 इंची पर्दा, कॉइल, स्पाइडर सारी चीज़ें ले ली हैं। ये हमारे बफर वाला है। आप बफर लगाएंगे तो हमारी बेस अच्छी निकलेगी। इसे हम साइड कर देंगे। फिर इसके हम कॉइल को साइज सीधी कर लेंगे। इसके बाद में हम इसके अंदर 5 नंबर सीट ले लेंगे। ये आपको फैन वाली दुकान पर आसानी से मिल जाएगी। और इससे हम लगाएंगे कॉइल सेट करने के लिए। इससे हम कॉइल सेट करेंगे। इससे हमारी कॉइल अच्छी तरीके से सेट हो जाएगी। इस तरीके से कॉइल को आपको चारों तरफ से बराबर रखना चाहिए, हो ना। चारों तरफ से हम लगा देंगे पेपर को। ये हमारा 5 नंबर सीट पेपर है। और कॉइल को लगभग आपको 10% ऊपर की ओर रखने हैं, जिससे हमारी बेस अच्छी निकले। इसके बाद में हम टर्मिनल के सामने वायर, लीड वायर को रखना है। ये आपको ध्यान देना होगा, नहीं तो आपके टर्मिनल और लीड वायर अलग अलग हो जाए। इसके बाद में हम स्पाइडर को लगाएंगे। पहले हम फिक्स करके देख लेंगे हमारा स्पाइडर अच्छी तरीके से आ रहा है या नहीं आ रहा है, तो इसे हम सैंड पेपर की मदद से घिस लेंगे, फिर चेक कर लेंगे। इसके बाद में पेपर को भी हम चेक करेंगे। पेपर हमारा फ्री आना चाहिए। देख सकते हैं हमारा फ्री पेपर भी आ रहा है। इसके बाद में हम टूप लगा के इसे फिक्स करेंगे। कुछ इस तरीके से दोनों चीज़ें हम निकाल लेंगे। इसके बाद में हम ट्यूब को अच्छी तरीके से स्पाइडर के ऊपर लगाएंगे, जिससे हमारी पकड़ मजबूती अच्छी तरीके से बनी रहे। इसे आपको आसानी से लगाना होगा। इसके बाद में हम इसे लगा के फिक्स कर देंगे। ये हमारा स्पाइडर चिपक जाएगा। इसके बाद में ट्यूब को हम ऊपर लगा देंगे, ताकि हमारा स्पाइडर यहाँ से छूटे ना। देख सकते हैं। इसके बाद में हम कॉइल और स्पाइडर के बीच में ट्यूब को डालेंगे, जिससे हमारा कॉइल स्पाइडर आपस में अच्छे तरीके से चिपक जाए। आपको ट्यूब को ज़्यादा भी नहीं डालना है, कम भी नहीं डालना है। अगर ज़्यादा डाल देंगे तो हो सकता है कॉइल को अंदर की तरफ जाके कॉइल को पकड़ ले। इसके बाद में हम पर्दे के ऊपर ट्यूब को अच्छी तरीके से लगाएंगे। को ध्यान देना होगा। देख सकते हैं हमने पेपर के ऊपर लगा लिया। इसके बाद में हम फ्रेम के ऊपर भी इसे ट्यूब को लगाएंगे। कुछ इस तरीके से अच्छी तरीके से आपको लगाना होगा। इसके बाद में हम इसे अच्छी तरीके से पेपर को लगाएंगे। अगर इस तरीके से ना है तो आप चाकू ले सकते हैं। चाकू की मदद से एक साइड आपको पेपर पकड़ लेना होगा और आसानी से हमारा आ जाएगा। पेपर देख सकते हैं हमारा बैठ चुका है। इसके बाद में हम इस पेपर को चारों तरफ से चला देंगे, ताकि हमारा ट्यूब पूरा फैल जाए। इसके बाद में इस तरीके से चला देंगे, ताकि हमारा ट्यूब फैल जाए। फिर इसे हम प्रेस कर देंगे इस तरीके से। ये हमारा
यहाँ से छूटेगा नहीं। आपको 1-2 बार प्रेस करना होगा ताकि हमारा फ्रेम और पर्दा आपस में अच्छी तरीके से चिपक जाए। इसके बाद में हम ट्यूब को डालेंगे कॉइल और पर्दे के बीच में। यहाँ से हमारी पकड़ अच्छी तरीके से बनी रहेगी। अब इसे हम 5 से 10 मिनट के लिए सूखने के लिए रख देंगे। आप देख सकते हैं लगभग 5 मिनट के करीब हो चुके हैं। हमारा स्पीकर सूख गया है। इसके बाद में इसके लिए हम होल करेंगे। आपको 2 होल करने होंगे, इससे हमारे लीड वायर या कनेक्शन वायर आप कह सकते हैं ये बाहर आ सके। आप देख सकते हैं हमने टर्न बार को इससे निकाल लिया है। इसके बाद में हम पेस्ट को लगाएंगे। पेस्ट लगाने के बाद में सोल्डरिंग अच्छी तरीके से कर देंगे। सोल्डरिंग में आपको बिल्कुल भी कंजूसी नहीं करनी है। देख सकते हैं हमने सोल्डरिंग अच्छी तरीके से कर ली है दोनों टर्मिनल में। इसके बाद में हम एक्स्ट्रा बार को काट देंगे चाकू या कैंची की मदद से। इसके बाद में उसमें ट्यूब डाल के इसे 5 से 10 मिनट के लिए सूखने के लिए रख देंगे। 5 minutes later. आप देख सकते हैं लगभग 5 से 10 मिनट के करीब हो चुके हैं। हमारा स्पीकर सूख गया है, कंप्लीट हो गया है सूख के। इसके बाद में हम इसके पेपर को निकालेंगे। आपको एक एक करके पेपर निकालना होगा। इस तरीके से हम सारे पेपर को निकाल लेंगे। देख सकते हैं हमारा एक पेपर रह गया, इसे हम चिमटी की मदद से निकाल लेंगे। आप देख सकते हैं हमने सारे पेपर इसके निकाल लिए हैं। इसके बाद में इसे चेक करके देखेंगे। हमारा स्पीकर कहीं भी कॉइल टकरानी नहीं चाहिए, बिल्कुल फ्री चलना चाहिए। इसके बाद में हम डस्ट कैप को चिपकाएंगे। इसके ऊपर हम सोल्यूशन लगाएंगे। ट्यूब को आपको कैप के ऊपर अच्छी तरीके से फैला लेना होगा। चारों तरफ हम कैप के ट्यूब लगाएंगे, जिससे हमारी पकड़ अच्छी तरीके से बनी रहे। देख सकते हैं। इसके बाद में उंगली की मदद से कैप के ऊपर अच्छी तरीके से ट्यूब को फैला लेंगे। फिर इसे हम इसके ऊपर अच्छी तरीके से रख देंगे। आपको ध्यान देना होगा हमारी कैप सीधी बिल्कुल होनी चाहिए। इसे 2 से 3 मिनट के लिए इसके ऊपर कुछ वजन रख देंगे, ये हमारी सूख जाएगी। ये हमारा स्पीकर तैयार हो जाएगा। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी है तो हमारे वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। हम अपने चैनल पर इस तरीके के वीडियो डालते रहते हैं।